हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल GM मेडिकल नॉलेज में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कफ केयर सिरप के बारे में। दोस्तों, इसके बारे में आज हम आपको बताने वाले हैं। इससे पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन दबाएं। दोस्तों, ये कफ सिरप है। इसका जो इस्तेमाल किया जाता है वो खांसी सर्दी के लिए किया जाता है। दोस्तों, इसमें कष्टकारी, कायफल, तुलसी, भारंगी मूल, सौंफ, पुष्टि, काकड़ा सिंगी, बहेड़ा, यष्टमधु, जूफा, पान पत्ता, उन्नाब, पियावासा, चीनी, इसमें बहुत सारी देसी दवाइयाँ हैं। दोस्तों, इनका इसमें अर्क निकालकर इस दवाई को बनाया जाता है। दोस्तों, ये खांसी के लिए बहुत अच्छा सिरप है। दोस्तों, तुलसी है इसमें, तुलसी खांसी में सर्दी में बहुत अच्छा काम करती है। दोस्तों, सर्दी खांसी के लिए ये बहुत अच्छा सिरप है और ये काफ़ी महंगा भी नहीं है। दोस्तों, इसको हम 60 रुपये में किसी भी मेडिकल स्टोर से ख़रीद सकते हैं। दोस्तों, ये फेफड़ों में जो कफ जम जाता है उसमें बहुत अच्छा काम करती है, उसको निकाल कर बाहर कर देती है। खांसी, सर्दी वाली खांसी, दोस्तों, उसमें इसका बहुत अच्छा रिजल्ट है। जकड़न हो जाती है सीने पर, उसमें भी ये बहुत अच्छा काम करती है। सीना सर्दी से जकड़ जाता है, नाक बंद हो जाती है, सर में दर्द रहता है, जिसको ये आसानी से ठीक करने का काम करती है। दोस्तों, खांसी के लिए ये बहुत अच्छा कफ सिरप है। दोस्तों, किसी भी दवाई को लेने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। दोस्तों, वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें।